आरा के कृषि भवन स्थित समाहर न्यायालय परिसर में एक बड़ा हादसा होते होते बच गया। दरअसल यहां आर्म्स रिन्यूअल कराने आए एक व्यक्ति के हाथ से उसकी बंदूक छूट गई, जिससे अचानक फायर हो गया। बंदूक से निकली गोली पास खड़े एक बुजुर्ग की पैर में जा लगी। गोलियों की आवाज सुनकर परिसर में अफरा तफरी मच गई। आनन फानन में बुजुर्ग को सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनका इलाज चल रहा है। किसी और आदमी के गन से फायर हो गया, वो फायर लग गया। अब कहाँ जा रहे थे? अरे आर्म्स मजिस्ट्रेट के पास में नोटिस था, वहाँ तारीख पर आया था। खड़ा हो गया, मैं एप्लीकेशन लिख रहा था, तब तक किसी के गन से फायर हो गया, गोली लग गई। अभी स्थिति यह है कि करीब 30 मिनट पहले हमारे पास भरत सिंह नाम के एक व्यक्ति आए और उनके पैर में नीचे फुट होता है, वहाँ पे दोनों ही पाँव में गोली लगी है। मरीज की स्थिति ठीक है, हालांकि उम्र उनकी ज्यादा है, मगर उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि वो नहीं बचे। दर्द है, अभी थोड़ा सा इलाज हम लोग कर रहे हैं, ड्रेसिंग हो चुका है, आवश्यक जो भी है दवाइयाँ हम लोग दिए हुए हैं। एक्सरे होगा उनका और जो उनका उचित इलाज होगा वो किया जाएगा। घायल हुआ बुजुर्ग कृषि भवन में आवेदन देने आया था। वो आवेदन लिख ही रहा था, तभी अचानक उसके पैर में गोली लग गई। शुक्र रहा ये गोली उसके पैर में लगी, नहीं तो कोई बड़ा हादसा हो सकता था। आरा से रविंदर सिंह की रिपोर्ट।